رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات, ہم نے یہ بھی ذکر کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت حمزہ کے حوالے سے جو آیات اتاری ہیں ان میں سے ایک آیت یہ ہے, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن ان ربک ہو اعلم بمن انزل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین. اور اسی میں یہ بھی ہے کہ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پکے جانشار تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابھی پہنچے ہی تھے مدینہ کہ آپ کو اطلاع ملی کہ یہیں سے گزر کے ابو جہل جو ہے وہ اپنا تجارت کا مال لے جا رہا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 30 مہاجرین کا ایک دستہ منتخب فرمایا اور 30 مہاجرین کے اس دستے پر حضرت حمزہ کو ان کا سالار بنا دیا اور کہا کہ جاؤ اور یہ جب جا رہا ہے نا یہ شخص, تو کوشش کرو کہ یہ آگے جا کے اور تجارت کر کے اور اس مال سے ہمیں نقصان پہنچائے گا, تو اس کو روک سکو تو روکو. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ اپنے 30 جانشاروں کے ساتھ گئے, تو ابو جہل کے ساتھ تو 300 لوگ تھے اور اس نے بڑا تیاری کی ہوئی تھی, مسلح تھے, اس تجارتی مال ساتھ تھا اس کے اور تجارتی مال کی جو ہے حفاظت کے لیے اس نے سارا انتظام کیا ہوا تھا اور بڑا اسلحہ وسلہ تھا. تو جب یہ وہاں پہنچے تو اس سے بات بات ہوئی, تو جناب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا کہ بھائی دیکھو, تم یہ جو کچھ کرنے لگے ہو اور ہمیں نقصان پہنچانے لگے ہو, اس کا تمہیں بہت بڑا انجام ہوگا تمہارا. ابو جہل نے کہا پکڑ لو اس کو. ویسے بھی وہ حضرت حمزہ جو ہیں وہ ان کی آنکھ میں کھٹکتے تھے کہ وہ بہت بڑے بہادر بھی تھے, اللہ کے رسول کا ساتھ دینے والے بھی تھے. انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے پکڑ لو ان کو. تو وہ آگے بڑھے تو یہ 30 جو ہیں وہ ان 300 کے سامنے ڈٹ گئے. نتیجہ یہ نکلا کہ جنگ تقریباً ناگزیر ہو گئی. تو وہاں ایک آدمی موجود تھا بنی جوہینہ کا, مجدی اس کا نام تھا. اس نے آگے بڑھ کے ابو جہل کو روک دیا کہ یہ کام نہ کرنا, اس سے تمہیں بہت نقصان ہوگا. تو اس کو سیف البحر کا مارکا کہا جاتا ہے. اس ایک جگہ تھی جہاں یہ پیش آیا تھا, تو ابو جہل کو ناکام جانا پڑا, ان کا کچھ بگاڑ نہ سکا اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں کامیاب ہو کے لوٹے. اور ان کے کامیاب لوٹنے کا یہ فائدہ ہوا کہ مسلمانوں کو بہت اعتماد ملا اور قریش کو اور دوسرے جو مخالف تھے ان کو یہ ایک چلا گیا پیغام کہ یہ بڑے بہادر لوگ ہیں اور یہ اپنے سے زیادہ لوگوں کے ساتھ بھیڑ جاتے ہیں, ان کی پرواہ کو ان کو کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے, یہ تو اپنی جان ہتھیلی پہ رکھتے ہیں. تو جو ایسا ہوتا ہے اس کو شکست دینا بہت مشکل ہوتا ہے, اس لیے یہ پیغام گیا. اس کے بعد پھر اگلا واقعہ جو بڑا نمایاں ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدر کے لیے تشریف لاتے. بدر جب آئے تو قریش نے آ کے پہلے ہی جو کنواں تھا بدر کا اس پہ قبضہ کر لیا, اور ان کا خیال یہ تھا کہ ہم پانی بھی نہیں دیں گے ان کو, تو ان کو اسی طرح سے پیاسا رکھیں گے اور پیاسے بھریں گے. تو حضرت حمزہ نے جب یہ بات دیکھی تو کہا کہ بھائی یہ کیا طریقہ ہے بھائی, تم نے ہمارا پانی بند کر دیا ہے اور یہ تمہارا کنواں نہیں ہے, یہ ہم پہلے بلکہ یہاں پہنچے ہوئے ہیں, ہم پہلے پانی لے رہے تھے, ہم نے تمہارے لیے اس کو بند نہیں کیا, تم نے کیوں کیا؟ تو وہاں ایک شخص تھا اسود بن عبد الاسد مخزومی, وہ آگے بڑھا, اس نے بڑی بیہودہ بات کی اور اس نے بڑھ کے کہا کہ جی میں تو نہیں تمہیں ایک قطرہ بھی لینے دوں گا. تو حضرت حمزہ نے آگے بڑھ کے اس پہ ایسا وار کیا کہ اس کی ٹانگ کٹ گئی اور وہ اسی کنویں کے جو آگے پانی بہہ رہا تھا اسی میں گر گیا. تو پھر حضرت حمزہ نے, یہ پہلا قتل ہے جو بدر کے موقع پہ ہوا ہے, ابھی جنگ باقاعدہ شروع نہیں ہوئی تھی, حضرت حمزہ نے اوتار اٹھا.
उसके बाद आगे बढ़ के उसकी गर्दन उड़ा दी और उसको ख़त्म कर दिया। इसका ये वो बातें थीं जिसकी वजह से खार खाते थे कुरैश। उनको पता था कि ये बहादुर है, परवाह नहीं करते अपनी जान की भी, और किसी को छोड़ते नहीं हैं। जो भी अल्लाह के रसूल के बारे में कोई डरावनी बात करे या इस्लाम के बारे में या मुसलमानों के बारे में, किसी को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। ये बात थी जिसकी वजह से वो इनके ख़िलाफ़ बड़े शदीद वो थे, गुस्से में थे, और उन्होंने बड़ी तैयारियाँ कर रखी थी। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये उसमें बदर में बहुत इन्होंने वो दिए, बहादुरी के जौहर दिखाए। इनके हाथों से बड़े बड़े काफिर कत्ल हुए। हिंद बिन जो अबू सुफियान की बीवी थी, उनका बाप भाई चचा वगैरह वो और भी कई लोग कत्ल हुए, जिनमें हज़रत हमज़ा भी थे आगे आगे, हज़रत अली भी साथ थे। और ये जो जितने मरे थे, इनमें से अक्सरियत के बारे में यही ख़बरें पहुँची मक्का में कि ये हज़रत हमज़ा ने बहुत सौ को इनमें से कत्ल किया है। तो इसलिए बड़ी उनको तकलीफ़ थी। तो इसलिए वो फिर अब जब बदर का मौका ख़त्म हुआ और उसके बाद उन्होंने तैयारी शुरू की, तो ऐसे लगता है बाज़ रिवायात जो है तारीख़ी उससे, कि उस तैयारी में वो ओहद के लिए तैयारी कर रहे थे। तो ओहद में तैयारी करते हुए कुरैश मक्का का जो था, वो सबसे पहले तो अल्लाह के रसूल को निशाना बनाना चाहते थे, और उसके बाद अगर किसी से बहुत ज़्यादा खार खाते थे तो वो हज़रत हमज़ा है, वो इनको भी ख़त्म करना चाहते थे। यानी दो सबसे बड़े निशाने उनके ख्याल में थे। अल्लाह ने, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हमज़ा को ऐसी बहादुरी अता की थी, और इस तरह की वो उनकी जानिसारी का जज्बा था कि सारे कुरैश उनसे खार खाने के अलावा उनके खिलाफ सख्त बुग़्ज़ में मुब्तला थे। जब ओहद का मौका आया तो हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर उसी तरह आगे आए और आगे आगे बढ़े। और इन्होंने भी हज़रत अली के साथ मिलके बदर में भी बहुत से लोगों को कत्ल किया था, और यहाँ भी उनके हाथों से बहुत सारे लोग मारे जा रहे थे। तो हिंद बिंत उतबा ने, जो अबू सुफियान की बीवी थी और अबू सुफियान इस में आगे आगे थे, सरदार बने हुए थे, तो वो उसने कसम खाई हुई थी, और उसने एक काले ग़ुलाम को जिसका नाम वाशी था उसको तैयार किया हुआ था, और बहुत उसको लालच दी, अपने जेवर दिखा दिखा के कहती थी कि ये सब तुम्हें मिल जाएंगे। फिर उसके जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ उसके दिल में बोझ था, वो सारा शेयर करती थी, वो उसके दिल में भरती थी वाशी के। तो वाशी को तैयार किया कि तू तेरा निशाना बड़ा जो है ना, नेजे से तू बड़ा पक्का निशाना लेता है, तो ऐसा कर कि ये जाके पीछे से मार देना। तो और फिर ये भी वादा किया हुआ था कि उसका सर काट के लाना, तो मैं उसमें शराब पीऊँगी। हिंद ने ये कहा, और यही किया वाशी ने कि जंग जब हो रही थी और ज़ोरों पे थी, तो वो गया धोखे से उसने जाके ओहद के मौके पे हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को निशाना बनाया और पीछे से वार किया, और वो अगले जिस्म के अगले हिस्से से पेट से बाहर निकल आया और वो गिर गए। तो उसके बाद फिर उनको का मुसला भी किया गया, लाश को जो है वो सर काट के वो ले गया हिंद के पास, और हिंद ने फिर मुसला किया, आज़ा काटे चेहरे के, नाक कान वगैरह वगैरह, और फिर आपके जिगर के एक टुकड़े को लेके चबाया हिंद ने। ये देखिए दरिंदगी की इंतहा, एक औरत हो के वो चबा रही है। उसको सिर्फ वो ये पता था कि बदर में मेरा बाप और भाई और वगैरह बेटा एक वो सारा इसी के हाथों से वो हैं मारे गए हैं, तो इसलिए उसके उसमें ये था। तो ये जो उसका तरीक़ेकार था और जिस तरह से उसने बेहरमती की, इसका आम दस्तूर नहीं था वहाँ। और कोई भी शरीफ आदमी, कोई भी अच्छे लोग, चाहे जंग भी हो उसके दौरान में भी इसको पसंद नहीं करते थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चचा के चेहरे की ये हालत देखी, जब आपके सामने उसको लाया गया चेहरे अनवर को, और ये हालत देखी, तो हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना शदीद गुस्सा आया, इतना कि आपने फिर अल्लाह की कसम खा के कहा कि इस एक हमज़ा के बदले में इनके 70 बंदे मारूंगा, और ये भी कहा कि फिर उन 70 के 70 का मुसा करूंगा। उस वक्त ये आयत उतरी कि जिसमें ये बात भी आई, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाई कि फ़ैन आकब तुम फ़ाकिबू बिमिस्ले माउकिब तुम बही, ऐ मेरे रसूल, अगर आपने किसी को सज़ा देनी है तो उतना ही उसको सज़ा दो जितना उन्होंने आपके साथ किया है कोई बुरा सलूक, उससे ज्यादा वाला इन सब्र तुम, लेकिन अगर आपने सब्र कर लिया तो लहु व खैरु लिस्साबिरीन, तो ये सब्र जो है सब्र करने वालों के लिए अच्छा है।
और फरमाया वस्बिर वमा सब्रुका इल्ला बिल्लाह, ऐ मेरे रसूल आप सब्र से काम लें और आपका सब्र अल्लाह के साथ है, यानी अल्लाह तबारक व तआला के सामने है और उसे पसंद है और इसका फल वही देगा। वला तहजन अलैहिम वला तकफी ज़ैकि मिम्मा यमकुरून, तो ये जो मक्तूल हैं आपके इनके इन पर इतना ज़्यादा गम न करें, इनको तो शहादत मिल गई। अगर ये इस हालत में इसी तरह मसला किया हुआ अभी अल्लाह के रसूल के सामने जाएंगे जब ये शहदा ख़ास तौर पर हज़रत हमज़ा, तो उसको तो सैयद शहदा का लकब मिला है, तो अल्लाह तबारक व तआला को कितना वो अल्लाह उनसे राज़ी होगा, अल्लाह को कितने महबूब होंगे वो लोग। तो ये उसमें खूबसूरत पहलू है, इसलिए फरमाया कि आप सब्र करें और सब्र जो है वो अल्लाह के भरोसे पे करें, और कहा कि आप इनसे गमज़दा ना हों, इन्होंने अगर बज़ाहिर नुकसान पहुँचाया आपके चचा को और आपके और अजीज़ों को, तो हकीकत में उन्हें जो कुछ मिला है इस शहादत के मकाम वो ऐसा है कि उससे बड़ा तो मकाम ही कोई नहीं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उसके बाद ये साफ कह दिया कि इंशाअल्लाह हम सब्र करेंगे, अल्लाह हम सब्र करेंगे, तेरा हुक्म है वही मानेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा छोड़ दिया और अपनी कसम जो है उसका कफारा अदा कर दिया, और फिर किसी एक का भी मसला नहीं मुसलमानों ने किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बल्कि हमेशा के लिए पहले भी यही हिदायत थी, अब तो बड़ी वाजे हो गई कि तुम किसी ऐसे बंदे को भी जो जंग करने आया हो लेकिन वो सही तरह से न लड़ सकता हो, बूढ़ा हो, औरतें हों वो उभार रही हों, बच्चे हों, वो इनको बेहद नहीं उठाना, इनको निशाना भी नहीं बनाना, इनको कुछ नहीं कहना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ तक कहा कि तुम जाओ वो तुम पे हमला करके तुम्हारी जायदादों को, घरों को, बागों को उजाड़ दें, तो तुम जाओ अगर तो तुम उनके बागों तक पहुँचो तो उनके दरख्त भी ना काटना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इससे ये सबक मिला, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा की ज़िंदगी में जो कुछ आयत उतरी उसका फ़ायदा ये हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा रहमत वाला सलूक किया। उसके नतीजे में बहुत से लोग जो अगर पहले ही महल्ले में कत्ल कर दिए जाते तो वो सीधे जहन्नम में जाते, क्योंकि कुफ्र के हालत में कत्ल होते, वो बच गए, और ये भी कि उनकी जायदादें बच गईं, और बाद में जब उनको अल्लाह ने इस्लाम की तौफीक दी तो उन्हीं जायदादों से फ़ायदा उठाया उन्होंने और वो जिहाद में भी काम आई। तो ये अल्लाह तबारक व तआला के रसूल के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बरकतें थी कि उनके बारे में उनकी शहादत पे और उनके साथ जो बदसलूकी की गई मुसले की सूरत में, तो उस पे जो कुछ आयतें उतरी हैं उनके फ़ायदे हैं, उनके फ़ायदे सारी इंसानियत को पहुँचे, मुसलमानों को भी पहुँचे, मुसलमानों को भी पता चला कि शहादत का मरतबा कितना ऊँचा है, और साथ ही उनके यहाँ भी ये आई बात कि सैयद शुहदा हमज़ा के रक्षे कदम पर चलना चाहिए, और वो भी बेफिक्र हो गए कि हमारे मुसले किए भी गए तो इससे हमें नुकसान यहाँ दुनिया में होता है, अल्लाह के यहाँ तो इसी से हमें हमारी फजीलत, हमारे हमें ऊँचा मकाम मिलेगा, इसी से यही तो काम आएगा, और वही असल मकसूद था। मुसलमानों को तो पता था कि यह ज़िंदगी यहाँ की जो है ये अर्जी है, पता था कि जो असल मुस्तकिल ज़िंदगी है वहाँ है, तो इसलिए वहाँ का फ़ायदा इसी में था। तो ये बात हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के हवाले से जो आयत उतरी है उसकी वजह से ये सामने आई। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो शहीद हो गए तो उसके बाद कुछ वाक़यात हैं जो मैं चाहता हूँ कि आप उनको भी देख लें, और वो ये है कि इनकी एक बेटी भी थी अम्मारा बिनते हमज़ा। अम्मारा बिनते हमज़ा जो हैं वो वहीं रह रही थी अपने ख़ानदान में मक्का में। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का तशरीफ़ ले गए और वहाँ जाके मक्का फतह हो गया, तो उस वक्त फिर सहाबा ख़ास तौर पे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब थे या जो जिनसे रिश्तेदारी थी, उन्होंने फिर ये कहा कि हम अम्मारा को साथ क्यों ले जाएं। हज़रत अली ने कहा कि मेरे वो चचा थे, नसब में सबसे ज़्यादा कुर्ब मुझे उनसे हासिल है, तो इसलिए मैं इनको साथ ले कर जाऊँगा। हज़रत जाफ़र कहने लगे कि चचा मेरे भी थे, जाफर भी हज़रत अली के भाई थे, मेरे भी चचा थे, और दूसरी बात यह है कि उनकी जो खाला है वो मेरी बीवी है, तो मेरा घर ज़्यादा मुनासिब है। इसी तरह ज़ैद इब्ने हारसा जो है उनकी हज़रत हमज़ा के साथ मुआखात थी, तो वो भाई बनाए गए थे, तो ज़ैद इब्ने हारसा ने कहा कि जनाब आप दोनों जो हैं तो अजीज़ तो हैं, लेकिन मेरे जो असल मुआखात का रिश्ता है, सच्चा जो रिश्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया था हज़रत हमज़ा का और मेरा, उसमें उसके हवाले से तो मैं ज़्यादा इनकी खिदमत करूँगा, मैं ख्याल भी रखूँगा, मेरे घर में ये महफूज भी रहेंगी, तो वो कहते थे कि मैं ले जाऊँगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये किस्सा आया, सब ने आके कहा या रसूलुल्लाह ये है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबकी बातें सुन के
तो फिर हज़रत जाफ़र को चुन लिया, फरमाया कि ये भाई के बेटे भी हैं, भतीजे भी हैं, और इसके अलावा इनके घर में खाला भी है, तो खाला तो वहाँ की जगह होती है, तो ये हमारा जो है इस लिहाज से ये ठीक होगा कि वो जाफ़र के साथ जाएँ और वो अपनी खाला या वो दूसरे लफ्ज़ों में वो माँ है तो वो माँ के घर में रहें, तो उनको वहाँ मोहब्बत भी मिलेगी और प्यार भी मिलेगा और आसानियाँ भी होंगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फिर उनके हवाले कर दिया। उसके बाद बाज़ लोगों ने यह तजवीज़ दी कि या रसूल अल्लाह, हमारा एक हमारी अपनी है और बड़े बाप की बेटी है, वो बहुत ही खूबसूरत भी है और बहुत ही अच्छी आदतों की मालिक भी है, तो या रसूल अल्लाह वो आपके हरम में जाने की आलियत रखती है, क्या आप उसे शादी कर लें? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं हो सकता, इसलिए कि मैं मेरे चाचा तो थे ही हज़रत हमज़ा, मेरे दूध शरीक भाई भी थे, तो इसलिए मैं ये नहीं कर सकता। तो उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मारा की शादी सलमा बिन अबी सलमा के साथ कर दी, और इसमें जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि भाई मैं ये सलूक करूँगा उसके साथ, तो इसका फ़ायदा जो हुआ है उसका हमने जायज़ा लिया है, और उस जायज़े की बुनियाद पर हम ये कह सकते हैं कि हज़रत हमज़ा की जो शहादत थी वो सिर्फ ये नहीं कि इस्लाम के लिए तकवीत का बाइस थी, मुसलमानों को बहादुरी का पैगाम मिला, मुसलमानों के सारे जो दुनिया के साथ वाबस्तगी थी उसको ख़त्म करने का सबब बना, मुसलमानों में शौक़ शहादत बहुत ज़्यादा बढ़ गया, हज़रत हमज़ा के नक्श कदम पे चल के अल्लाह के रसूल के लिए अपनी जान कुर्बान कर देने के शौक़ जो है वो बढ़ गया, उसके जज्बात बुलंद हो गए। सिर्फ ये नहीं हुआ बल्कि ये भी हुआ कि हज़रत हमज़ा की वजह से बहुत से लोगों को ये मौका मिल गया कि उनकी जान, उनको कुछ नहीं कहा गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया और नतीजा ये निकला कि बाद में वो मुसलमान हो गए, और मुसलमान हो गए तो अल्लाह तबारक व तआला के हाँ सुरखुरू हो गए, और ये बहुत बड़ी बरकत थी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो सबूत दिया रसूलुल्लाह के साथ मोहब्बत का, अल्लाह के साथ, अल्लाह के दीन के साथ मोहब्बत का, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ौजा मोहतरमा सलमा बिनत उमैस बनू ख़सम से ताल्लुक़ रखती थी, बनू ख़सम खे से आयन मीम, इनसे ताल्लुक़ रखती थी, और वो भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर के हाथ पे ईमान लाई थी और सहाबिया थी, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तारीफ़ भी की थी और कहा था कि ये सारी बहनें बड़ी ईमानदार हैं, इनका ईमान बहुत मज़बूत है। तो हज़रत सलमा बिनत उमैस जो हैं वो हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के इंतकाल के बाद वो जवानी थी, अभी एक सिर्फ बेटी थी अम्मारा, तो वो अकेली ज़िंदगी सारी नहीं गुजार सकती थी, और इस्लाम ये कहता था कि भी बेवा औरतों की शादी जल्दी की जाए ताकि वो उस तरह कस्म फुर्सी के आलम में ज़िंदगी ना गुजारें, तो फिर उन्होंने शद्दाद बिन उसामा लैसी के साथ निकाह कर लिया, और हज़रत अम्मारा को अपनी बेटी को भी अपने साथ रखा, और यही वो ख़ानदान था जिसके बारे में फिर बाद में ये बात आई सामने हज़रत अली की और हज़रत जाफ़र की और ज़ैद इब्न हारिसा की कि भी हम यहाँ छोड़ने की बजाय हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उनको हम अपने साथ ले जाएं और फिर हम अपने साथ ही रखें, तो यही वो चाहते थे कि भाई ये घर जो है इससे बेहतर घर होगा कि हमारे पास हो रहेंगे। और ये बात जो है ये भी आप जहन में रख लें कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये सारी कारनामे सर अंजाम दे दिए और ये सब कुछ हुआ, तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वफादारी का जो इनका रिकॉर्ड था वो कोई भी उसके साथ उसके लगे का शायद न पेश कर सके अपने आप को, तो वो शहीद भी हो गए और शहादत के लिए भी वो तैयार थे पहले से, और ये सब कुछ हुआ उनको उनके साथ, लेकिन उन्होंने उसको बर्दाश्त किया और हर जंग में वो ज़ख़म भी खाते रहे, लड़ते भी रहे, बर्दाश्त करते रहे तकलीफ़ें वगैरह वगैरह, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए तो हज़रत हमज़ा को सैयदुश्शहदा कहा है कि वो सरदार हैं शहीदों के, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जब दफन का वक्त आया तो उनकी तदफीन का तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले तो ये इजहार फरमाया कि अगर अल्लाह का हुक्म ना होता, मेरे बस में होता, तो मैं तो हमज़ा की लाश इसी तरह छोड़ देता, ताकि दुनिया भर के
जो है ना परिंदे और दरिंदे और वो आके इनके गोश्त की बोटियां नोच के ले जाएं, और जब अल्लाह तबारक व ताला दोबारा सबको ज़िंदा करेगा तो उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला इन सब के पेट से निकाले हमजा के आज़ा को, और अल्लाह को पता हो और किस तरह से अल्लाह तबारक व ताला फिर ख़ुद अपने हाथ से इनको इकट्ठा करके इनको दोबारा वो अपनी शक्ल दे जो जन्नत में जाने वाली होगी और वो वजूद दोबारा इनका बने। अल्लाह के रसूल जो ये चाहते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मकसूद जज्बा क्या था पीछे? जज्बा यही था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा कि इन्होंने इनकी सिर्फ शहादत पे इक्तफा नहीं किया कुरैश ने दुश्मनों ने, बल्कि इनको मुसला किया, इनके आज़ा चबाए, उसने हिंद ने इनका जिगर चबाया वगैरह वगैरह वगैरह, ये सारा कुछ किया, उनके कान नाक वगैरह उसके हार परों के गले में डाल लिया, दरिंदगी की इंतहा थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि ये जो मजलूमियत का आलम है हज़रत हमज़ा का, जितनी जुल्म उन पर हुआ है, तो ये फिर क़यामत के रोज़ भी जब आएँ तो उस वक्त भी इस मजलूमी के आलम में और भी इजाफा हुआ हो, कि दरिंदों ने भी और जानवरों और परिंदों ने भी वो उन्होंने नोच के खाया हुआ हो, तो अल्लाह तबारक व ताला को मज़लूम जो उसकी राह में होता है उस पर बड़ा प्यार आता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते थे, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने नहीं, अल्लाह ने फरमाया वस्बिर, कि आपको सब्र करना है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन कह दिया, अल्लाह का हुक्म आया फौरन कह दिया अल्लाह सब्र करेंगे, और फिर इनमें से कोई काम आपने नहीं किया। इनकी तदफीन भी हुई और सबसे नीचे ये थे, उसके बाद और भी थे शहदा जिनको तदफीन हुई। तो ये तदफीन के मामले में भी ये बहुत ज़्यादा वो थे, खसूसी अहतमाम किया गया। एक और बात भी आपको बता दूँ, आप तो एक ही बात से वाकिफ़ हैं कि चार तकबीरें होती हैं जनाजे की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शहीद चचा का जो जनाजा पढ़ाया तो उसमें 10 तकबीरें कहीं और बार बार दुआएं की हज़रत हमज़ा के लिए, उनके दराजात की बुलंदी के लिए। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का भी इजहार था, और ये आइंदा आने वाले वक्त के लिए एक तरीक़ेकार भी था, कि बाज़ औक़ात ऐसा हुआ कि जिन्होंने बहुत ज़बरदस्त किस्म की कुर्बानियाँ दी उनकी शहादत पर फिर 1 से 4 से ज़्यादा तकबीरें कही गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ और लोगों के लिए कही हैं हज़रत हमज़ा की, बल्कि रिवायात तारीख़ी तो ये बताती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे रख दिया, और फिर जितने भी वहाँ 70 के 70 शहीद हुए थे सबकी एक एक करके मैयत जो है वो सामने लाई जाती रही। तो आगे हज़रत हमज़ा की मैयत थी, उससे किबला की तरफ, उसके बाद हर मैयत को रखा जाता एक एक करके, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाजा पढ़ाते, उस जनाजे में भी हज़रत हमज़ा साथ होते। तो लोगों ने कहा ये तो 70 से ज़्यादा जनाजे पड़े गए इनके, फिर पता नहीं कितनी तकबीरें पड़ी गई। तो ये भी हज़रत हमज़ा को एज़ाज़ हासिल हुआ, और उसकी वजह क्या थी कि हज़रत हमज़ा ने कुर्बानी ही ऐसी दी थी, और काफ़रों को और मुशरिकों को ज़क ऐसी पहुँचाई थी आपने कि वो इतने ज़्यादा नालां थे हज़रत हमज़ा से कि वो उनकी तसल्ली ही नहीं होती थी जब तक कि वो हज़रत हमज़ा को शहीद न कर लें और उनके लाश की बेहरबती न करें। तो हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये फ़ज़ाइल भी मिले कि ज़्यादा बहुत ज़्यादा उनके लिए दुआ हुई, जनाजे की सूरत में भी बहुत दुआ हुई, वैसे भी अल्लाह के रसूल ने दुआएँ की सबके लिए, की मुझे सारे शुहदा के लिए की, जो गाजी थे उनके लिए की, जो सहाबा दूसरे, लेकिन इतनी ज़्यादा कि 70 बार जनाजा पढ़ा गया, दूसरे लोगों का भी, तो हर दफ़ा हज़रत हमज़ा का भी साथ था। तो ये वो मकाम था जो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हमज़ा को अता किया, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ किया वो अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्ज़ी से खुद नहीं करते थे। अल्लाह के रसूल, अल्लाह को पसंद नहीं आई कि आप मुसला करें तो अल्लाह ने रोका, तो सबसे पहले कह दिया या अल्लाह बिल्कुल नहीं करेंगे, जो तेरा हुक्म है वही मानेंगे। तो यहाँ अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में यह ख्याल जागुजीन किया और ये सब कुछ हुआ। इतनी दुआएँ मांगी गईं, इतने जनाजे, इतनी तकबीरात हुई कि शायद किसी और को क़यामत तक ये नसीब ना हो। अल्लाह तबारक व ताला हमें हज़रत हमज़ा के नक्शे कदम पे चलाए, हज़रत हमज़ा का कुर्ब नसीब करे, हज़रत हमज़ा को हमारे लिए रहनुमा बनाए, और उसी तरह से हमारे सीनों को अपनी और अपने रसूल की मोहब्बत से मुनव्वर कर दे जैसे हज़रत हमज़ा का था। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوماً